डाइकिन का स्प्लिट एसी है ये। इसके अंदर अपने को साउंड का प्रॉब्लम आ रहा। अभी ये साउंड जो है अपने को एसी ऑन करने के बाद थोड़ी देर से शुरू हो रहा। जब रनिंग में आ रहा समझो साउंड, अगर मोटर में रहता तो अलग साउंड आता था। ये बुश में है जिसकी वजह से वाइब्रेशन, अगर बुश लूज़ हो गया तो भी आता, या बुश के अंदर एक गुंडी आती। एक बार खोल के बता तुम्हें। बुश निकालने के वास्ते देखो यहाँ ब्लैक कलर का है, यही बुश है। इसके वास्ते 3 स्क्रू है। ये 3 स्क्रू खोल लेके अपना जो कॉइल रहता ना, वो कॉइल उठा लिए तो अपने को बुश के पास एक्सेस होया था। अब कौन सा भी मशीन रहने दो, लेफ्ट साइड में बुश रहता, और ऐसी कौन से भी 3 स्क्रू 4 स्क्रू रहते, वो निकाल लेने के बाद में अपने को बुश ऐसा रहता। अब बुश जो है थोड़े एशियम को, अब डाइकिन के थोड़े एशियम को खाली नॉर्मल बुश रहता। अब थोड़ों में कैसा रहता, अब ये जैसा लॉक बने हुआ है ना, वोल्टास में भी ऐसी लॉक बने हुआ रहता सेम। अब ये लॉक जो है अपने को अंदर इधर लेफ्ट साइड में दबे हुआ रहता। उसको स्क्रू ड्राइवर से या अपने टेस्टर से नॉर्मल हल्लू से प्रेस करके उठा लेना। अब वो लॉक बताता हूँ कैसा रहता। अब देखो इसमें यहाँ पे जो एल टाइप लॉक बने हुआ है ना लेफ्ट साइड में, ये अंदर बैठे हुआ रहता। इसको निकालने के बाद में बुश के पास अपन को एक्सेस होता, समझो बुश अपने हाथ को लगता। तो खैर अब ये बुश में जो है अंदर जो एक रिंग देख रहे, प्लास्टिक का रिंग रहता। ये अपने को ब्लोर अगर सही से इंस्टॉल नहीं करे थे एसी, या फिर ब्लोर में डस्ट आने की वजह से वाइब्रेशन जो होता उसकी वजह से ये लूज़ हो जाता। तो अब कुछ भी नहीं करने का रहता है इसको। अब ये एक साइड से घसे जाता तो उसको पलटा दे के लगा देना, पलटा दे के लगा दिए तो चलता। अगर और फिर अब थोड़े दिनों के बाद फिर अगर प्रॉब्लम आया तो नया मिल जाता इजीली, वो लेके आके डाल दे सकते हैं। खैर अब मैं बुश लगाने के बाद में ऑन कर दिया एसी को। देखो एसी में कुछ भी आवाज़ नहीं आ रही, एकदम साइलेंट चल रहा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करो, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करो। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। गुड।